जितनी जल्दी हो सके दूरी पार कर लेता हूँ। ये बहुत घना जंगल है, इधर से निकलना मुश्किल पड़ रहा है। अभी ये रास्ता भी बंद है। ऐसे सुनसान इलाके में मैंने बहुत गलत किया आकर के। अब निकलना डर भी लग रहा है। अभी आ तो गया हूँ, जल्दी से जल्दी मुझे निकलना चाहिए यहाँ से। बहुत इधर हर प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। ये देखिए, मुझे एक चीज़ मिला है जिसमें पता नहीं क्या है दोस्तों। ये इसको फेंक देना ही बेहतर होगा।